में से किसका ट्रैक्टर कीचड़ में फंसी इस कमेंडर कार को बाहर निकाल पाएगा? चलिए देखते हैं। नंबर 1 पर साहिल देशवाल का ट्रैक्टर, नंबर 2 पर गुरुवीर का ट्रैक्टर, नंबर 3 पर रोहित भाई का ट्रैक्टर। ये ट्रैक्टर देखने से पहले अगर आप निशु भाई के सच्चे फैन हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दो।